पेशेंट दे जी डैक्सां दे विच प्रॉब्लम आ ते अप डाउन हो गए आ पैर। एक लत्त छोटी हो गई तो एक लत्त आ जिहड़ी बैलेंस बिगड़ गया इन्हां दा। तुरन दे विच भी प्रॉब्लम आउंदी है पेशेंट नूं ते तुहानूं आपां इस वीडियो दे राहीं विद प्रूफ तुहानूं दिखाउने आ पेशेंट दा जिहड़ा बैलेंस ठीक करन दे लई आपां भी ट्रीटमेंट करदे आ। ठीक आ जी, आपां वीडियो शुरू कीती आ, देखो तुसीं ध्यान दे नाल ते डैक्सां दी प्रॉब्लम आ इस पेशेंट नूं ते आपां सैट करदे आ। ठीक आ जी। हाँ जी, इन्ना फर्क आ घट्टो घट्ट जी 1 इंची का फर्क आ। आपां फर्क कड्ढना है तो ट्रीटमेंट के राही आप फर्क कड्डांगे। बहुत प्रॉब्लम आ इदां दियां पेशेंटां नूं ते बेचंच हो के भी प्रॉब्लम आपां इहदा हल करदे आ। ते वीडियो तां बना रहे हैं आपां भी ताकि किसी नूं विद प्रूफ आपां दिखा सकीए। इन्ना फर्क आ जी, तुहानूं ये दिखावांगे, यानी कि फर्क 50% हुणे ही कढ़ देना है, तुहानूं वीडियो दे विच ही दिखावांगे। ठीक है जी। SP साहब नूं आपां लैने नाल ते हाँ जी SP साहब, हाँ जी इधरों भी फर्क देखते हैं कितना फर्क इहदा। 1 इंच का फर्क है जी पूरा अप डाउन आ पैर ते आपां हुणी ये तुहाडे सामने कढ़ के दिखाउणा है। हाँ जी, पिंड सुरपल दे विच ये कैंप लग्या होया है अखां दा, दंदां दा ते हड्डां दे जोड़ां दा, गठिया सर्वैकल इदां सारियां बीमारियां दा आपां करदे हां ट्रीटमेंट ते बाकी पेशेंट आए हुए आ उन्हां दा आपां ट्रीटमेंट करदे हां। ठीक है जी, धन्नवाद। लो जी, रिलैक्स होके पै जाओ। ठीक है, रिलैक्स होके, बिल्कुल रिलैक्स। उधरों बना दो, रिलैक्स होके बिल्कुल। लम्बे साह लैने अपनी, पूरे लम्बे साह, लम्बे साह लो, लम्बे साह लो, लम्बे साह लो, लम्बे साह और लो, लम्बे साह। हाँ जी, आ जाओ जी। जानी 50% आप वीडियो के विच विद प्रूफ दिखाउणा इन्हां नूं। आ देखो जी आके कितना फर्क सीगा इसे वीडियो के विच, तुसीं देख लो, घूम के देख लो, घुमा के देख लो, विद प्रूफ तुहानूं दिखा रहे हैं भी जिहड़ी ये प्रॉब्लम आ असीं सॉल्व करदे हां विद प्रूफ ते बिना बेफिक्र हो के तुसीं ये प्रॉब्लम नूं सॉल्व करवा सकदे आ। ठीक है जी। पैर की जिहड़ी अप डाउन सीगी पैरां दे विच इंच का फर्क सीगा तुहाडे सामने, निकलिया कि नहीं तुहाडे सही है सामने? जी, सही है। दसो। हाँ जी, हाँ जी, ठीक है, आपां ये पेशेंट नूं वीडियो दिखाउणी आ। हाँ जी, हाँ इन्ना फर्क सी ते जानी थोड़ा ही रह गया। हाँ जी, 50% ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਣੀ कि 25% 100 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 25% ਰਹਿ ਗਿਆ, 75% ਨਿਕਲ ਚੁੱਕਿਆ। हाँ जी। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਆਪਾਂ ਇਹ ਵਿਦ ਪ੍ਰੂਫ ਤਾਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਆਪਦੇ ਵੀ ਵਧੀਆ ਦਿਲ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕਰਵਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਹਰ ਇੱਕ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦੀ ਵਧੀਆ ਆਪਾਂ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਕੈਂਪ ਤਾਂ ਲਾਇਆ ਹੈ, ਵੀਡੀਓ ਤਾਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਵਿਦ ਪ੍ਰੂਫ ਦਿਖਾ ਸਕੀਏ ਵੀ 100% ਜਿਹੜਾ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ठीक है जी, आप पेशेंट को दिखावे 100% करके। ठीक है जी, है ये भी आप नुक्स कढ़ने की कोशिश करते हैं। धन्यवाद जी। मेरा फोन बजदा कि थोड़ा ही बजदा? कट दो, छोटा भाई तो। सो हाँ जी, कोई होर देख नहीं जब निगाह मारने डंग दे विच कोई कदे ही मन कर दो यानी 75% निकल चुका है, 25% रह गया जी। आप कोशिश करते हैं ये भी सारा मुकम्मल करने लिए। हाँ जी, देखिया तुसीं इंच का फर्क सीगा ते हुण भी जानी 25% रह गया। ठीक है जी, आप ये भी कढ़न की कोशिश करते हैं। बाकी कल दे विच यानी कि अगे एक होर ट्रीटमेंट करांगे नैक्सट डे दे विच। 3 दिनों का ट्रीटमेंट हुंदा अपना ते 3 दिनों के विच सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। ठीक है जी, आप एक्सरसाइजां भी दसांगे इन्हां नूं अगे वास्ते भी ना होवे ते बाकी इन्हां ट्रीटमेंट करते हैं। धन्यवाद जी।